हैप्पी रिपब्लिक डे। वेलकम बैक टू द चैनल। आज का एजेंडा मेरे को भी नहीं पता, पर आज का जो प्लान अभी का है वो मैं आपको बता देता हूँ। अभी हम जा रहे हैं मेरे कज़न के घर, वहाँ से उनको पिक करेंगे, फिर देखते हैं कहाँ जाते हैं, ठीक है। पर आज का ब्लॉग थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम दिल्ली में नहीं है, आज हम कहीं और जा रहे हैं होपफुली, क्योंकि ढंग से तो मेरे को भी नहीं पता। आज हम कहीं और जा रहे हैं, ठीक है। तो जो होगा आपको नहीं, आपको तो पता ही चल गया होगा। फ़ोटोज़ क्लिक करेंगे, इंस्टाग्राम के लिए फ़ोटो शूट करेंगे। अगर आप मेरा इंस्टाग्राम फॉलो नहीं कर रहे हो तो कर लो, ठीक है। NK_rolls आ गया होगा या मैंने बता दिया, कर लेना हो सकते, ठीक है। पर पिक्चर्स ज़रूर देखना क्योंकि सबसे पहले अपडेट वहीं आती है, इंस्टाग्राम पे ही आती है, तो सबसे पहले उसको करो। ओके, बाय, सी यू इन अ मिनट, नहीं इन अ सेकेंड। जैसे स्क्रीन में ब्लैकआउट होगी, फिर मिलते हैं आपसे। ओके, स्मैश गुड़गांव पक्का? हाँ, GPS ऑन कर दिया भाई। कहाँ जा रहे हैं भाई रोड ट्रिप पे? हम आए हैं स्मैश गुड़गांव। ज़्यादा कुछ खास लग नहीं रहा है, बाकी देख लो एक बार, आप भी देख लो, और इसके बाद कहीं जाते तो अपडेट मिल जाएगी। मज़ा आया नहीं था तो अब हम एम्बियंस आ चुके हैं, बाकी देखते हैं आगे क्या होता है। जनवरी को इतनी क्या बोलूँ, इतनी धूल हो रही है, इतनी भीड़, इतनी जाम, पार्किंग में इतना जाम, सारी पार्किंग फुल हो गई। देखो रोडों पे गाड़ियाँ लग रही हैं, मतलब बुरा हाल है 26 जनवरी को तो एम्बियंस मॉल का। पार्किंग से मॉल तक जाने के लिए बस चल रही है, शटल बस। ऊपर बैठ जाए क्या? अरे यहाँ डब्बे में बिठा लो, हम चला ले, आप रुक जाओ। चलो ये कहाँ है सारे? जीरो पोल्यूशन, जीरो नॉइस।
से जो मर्ज़ी डलवा लो, फिर बाद में वेट होगा, तो जितना आएगा उसके इंटू 1.40 रुपीज़ टॉपिंग्स। मज़ा आ गया भाई। बॉलिंग करके आया था, वही नहीं सब कुछ कर लिया भाई बहुत बढ़िया रहा सब कुछ। तो नेक्स्ट टाइम आइस स्केटिंग में दिखाएंगे आपको, नेक्स्ट टाइम पक्का। चलो सी यू नेक्स्ट व्लॉग। ज़रूर सब्सक्राइब करना, आगे का जो बेल आइकन है ना उसको दबा देना ताकि आपको पता चल जाए जब भी नेक्स्ट व्लॉग आएगा। और लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो। बाय, सी यू नेक्स्ट वीडियो।